लाइफ में हमेशा आपको राईट जाना है, इसलिए आपण जो आहे वो राईट जा रहे हैं. तर कसं काय मंडळी, कसं वाटतंय? आवाज वगैरे चांगला येतोय ना माझा? ईस्टर्न है, ईस्टर्न, नॉट इन्स्टंट. हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर वीडियो. आज जो है ये वीडियो अपन निकाल रहे हैं क्योंकि टेस्टिंग करने वाले हैं अपना कैमरा, हेलमेट का सेटअप सब ठीक है कि नहीं, तो देखने के लिए टेस्ट करेंगे. तो चलो. ऑफिस जा रहे हैं, मेरे ऑफिस फ्राइडे है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना बाइक लेके जाता हूँ और टेस्ट भी हो जाएगा. भोलेनाथ जी का मंदिर दिखता है इसमें. अपनी गोप्रो का माइक निकला था, लगा दिया अभी. सो ये है वहाँ पे इंडस्ट्रियल एरिया है, काफ़ी बड़ा. MIDC है, आजू बाजू सब इंडस्ट्रीज है, कंपनीज मैन्युफैक्चर होता है कुछ सारी चीज़ें. अपन पकड़ लेंगे ये ब्रिज. ब्रिज के ऊपर ब्रिज, एक ब्रिज गया, दूसरा चालू. वैसे 40 की स्पीड लिमिट दी है, तो तुम जो है 45 अरे आगे निकल गए हैं. बट क्या करेंगे, इतना स्लो जाएंगे तो टाइम पे पहुंचेंगे कैसे? तो ये है वो टोल प्लाजा, क्योंकि गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली बंद किया है, बट फिर भी ये ट्रक्स और बस क्यों रुके वो पता नहीं. बंद हो गया है, न्यूज में तो दिखा रहे थे बंद. हाँ, बंद ही है. बड़ी बड़ी गाड़ी जो जा रहे हैं उनको रुका रहे वो. टोल प्लाजा जाने के बाद ये हालत है रोड की, सब जगह पैचेस मारे हुए हैं. उसकी वजह से रोड जो है ना वो लेवल में नहीं है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे नीचे ऊपर नीचे ऊपर. अभी आएंगे ना अपना मेन हाईवे, ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे. ईस्टर्न है, ईस्टर्न. 。 . 。 । 。 । 。 । 。 । 。 । 。 । 。 । 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 .
ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे। अपन ने लेफ्ट मारा, अगर राइट मारते तो नासिक साइड अपन जा सकते हैं। नासिक काफी रह गए यार, मुझे तो लगा था खाली खाली मिलेंगे। सब लोग जो है जा रहे हैं ऑफिस, अपन जा रहे हैं पिकनिक करने, पिकनिक। काश पिकनिक करने जाते, बट अपन जो है जाएंगे ऑफिस ही और जाके काम करेंगे। बट कोई नहीं, नेक्स्ट वीक इसी दिन फ्राइडे को निकलेंगे। अपन 3 दिन बताऊंगा, 3 दिन की जर्नी है, बहुत मजा आने वाला है। गुरु गुरु हो जाए शुरू। अपनी मिट्टी और जो है ना वो 80-90, अब 80 पे रखो हाईवेज पे, तो परफॉर्मेंस आपको जबरदस्त देगी 80 पे। उसके ऊपर आप लेके जाओगे तो इतना क्या कहते हो, एक तो इसके ऊपर जाती नहीं हो। 120 जो है वो लास्ट है स्पीड लिमिट, उसके ऊपर ये जाती नहीं है। मैंने काफी बार ट्राई किया, बट आप ट्राई मत करो। आपको कार का मजा लेना है तो उसको जो है 80 पे ही रख दो। चलो भाई, अभी अभी पहुंच कहाँ पहुंच गए। ये पवई का रास्ता आएगा, पवई का आगे जाके राइट है सिग्नल से, ऐसे सिग्नल लगी है, बहुत बड़ी लाइन है। चलो भाई चलो। सिग्नल खुली, वी आर गोइंग टू राइट। लाइफ में हमेशा आपको राइट ही जाना है, इसलिए अपन जो है वो राइट जा रहे हैं, ठीक है ना। अरे आपको एक चीज दिखाना मैं भूल गया, ये टैंक का बैग तो नहीं कह सकते इसको, टैंक कवर कह लीजिए। मैंने मंगाया था ऑनलाइन, लिंक चाहे तो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अच्छा 500 रुपये में पड़ा मेरे को। इसमें अपने जो डॉक्यूमेंट्स रहेंगे बाइक के, और मेन चीज़ तो ये अच्छी लगी मुझे, ये मोबाइल आप यहाँ पे रख सकते हो, अच्छा व्यू आता है। अभी मैंने रखा नहीं है, मैं रख के भी दिखाता हूँ। फिर से सिग्नल लगा है बांगड़ू। मुंबई में तो बहुत सिग्नल रहते, बहुत ही सिग्नल, वैसे जरूरत भी है। अभी पवई लेक आएगा, पवई लेक, लेक देखेंगे मॉर्निंग में। काफी लोग वहाँ पे जॉगिंग, मॉर्निंग वॉक, एक्सरसाइज करने जाते हैं। अपने घर के पास होता तो अपन भी जाते थे, बट अपने घर के पास तो नहीं है, कोई लेक ही नहीं है। अपन जो है वो टेस्ट कर रहे हैं सब, कैमरे का व्यू कैसे आ रहा है, कैमरे का क्वालिटी, और अपना जो माइक कनेक्ट किया है अपन को, उसकी वॉइस कैसे आ रही है।
ये सारी चीजें अपने को टेस्ट करनी है, इसलिए मैंने आज ये GoPro लगा के मैं ऑफिस जा रहा हूँ बाइक लेके। पूरा अपन चालू करेंगे भाई बहुत जल्दी भाई। आपको को Hyundai Aura, क्या नाम रखा है Aura। वैसे क्या बोल रहा था मैं? हाँ, तो ये टेस्टिंग का वीडियो है, टेस्ट कर रहे हैं अपन। ताकि टूर अपन जब चालू करेंगे तब कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होनी चाहिए। वैसे मुझे और एक माइक लेना चाहिए, अभी मैं सेकेंडरी माइक लेने जा रहा हूँ, ऑनलाइन ही परचेस करूँगा। ये माइक तो अच्छा है, बढ़िया क्वालिटी है। और आप बताओ, आपको ऑडियो कैसी आ रही है? बोया का M1 माइक। वैसे पवई लिख तो गया पीछे, काफी रश थी इसलिए मैं दिखा नहीं पाया। अच्छी जगह है, कभी आप हैंग आउट करना चाहते हो तो आ सकते हो। ये रखा मैंने मेरा मोबाइल, ये वाला व्यू आता है इस पर। तो कभी भी आप मोबाइल देख सकते हो फटाक से। सिग्नल लगा था, खुल गया अभी। ऐसे ये मोबाइल होल्डर भी लगाया है अपन ने, तो दूसरा जो मोबाइल है वो रखेंगे वहाँ पर मैप देखने के लिए। अपनी मिट्टी और लीन जब होती है तो वाह क्या मजे आते हैं। खुली रोड जब मिलती है अपन को तब और भी मजे आते हैं। कोई नहीं है रोड में नहीं होगा रोड पे, ऐसा बोलना चाहिए था मुझे। वैसे ट्रैफिक बहुत है। बस स्टॉप तो नहीं है वहां पे, पर लोग तो उतर रहे हैं और अपन को घूर रहे हैं। भाई हमने क्या किया, रोड है, रोड पर जाएंगे। रोड का काम चालू है, एक मेट्रो ऊपर बन रही है और बाजू में भी कुछ काम चालू है, इसलिए थोड़ा सा ट्रैफिक हो जाता है, क्योंकि वी आर एक्सेप्टिंग। वैसे आपको मुंबई जाना होगा, डोंबिवली, ठाणे, कल्याण, उस साइड से, तो आप जल्दी निकलो मॉर्निंग में, जिससे आपको ट्रैफिक नहीं मिलेगी, और मिलेगी तो भी कम मिलेगी। लगभग अपन ऑफिस के यहाँ पे पहुंच गए हैं। मारूंगा यहाँ से मैं, तो 2-3 मिनट में, ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट में ऑफिस आ जाएगा मेरा। ये सिग्नल लगा है फिर से, चलो लेफ्ट ही जाना है तो यहाँ से ही जाते हैं। रिक्शा वालों की गंदी आदत है, इंडिकेटर नहीं देंगे, हाथ दिखाएंगे। ऐसे इस एरिया में महाकाली केव्स है, गुफा है महाकाली, मंदिर मंदिर है वहाँ पे। कभी आना हो तो आ जाओ, महाकाली केव्स डालो गूगल पे।
बस आगे बीच में कसं काय मंडळी, कसं वाटतंय? आवाज वगैरे चांगला येतोय ना माझा? सांगा जरा, काही चेंजेस करायचे असतील तर करून टाकूया. अपनी महाराष्ट्र की पब्लिक, वैसे मैं महाराष्ट्र से ही बिलोंग करता हूँ, तो कभी कभी जो है वो आपको मराठी सुनने मिलेगी. तो गाइस, टेस्टिंग के लिए वीडियो बनाई थी. उसमें कुछ मैंने ज़्यादा एक्सप्लोर तो नहीं किया है, बस टेस्ट किया है. देखूंगा क्या क्या चेंजेस करने पड़ते हैं मुझे कैमरा में, या माइक मैंने जहाँ सेट किया है वो बराबर वॉइस वहाँ से आ रही है नहीं, वो सब देखूंगा. सब सेट करके ही जाएंगे टूर पे. तो मुझे तो लगा था बाइक से लेट पहुंचूंगा. अक्सर मैं रोज ट्रेन से जाता हूँ, मुझे लगा था कि बाइक से है लेट पहुंचूंगा मैं, बट मैं काफ़ी जल्दी पहुंच गया. आप देख सकते हो 8:15, और जबकि ये घड़ी जो है वो 10 मिनट आगे है. तो अभी जो है 8:05 हो गए हैं, और अपन जो है काफ़ी जल्दी पहुंच गए. 8:30 का चेक इन टाइम है. सो अपन तो पहुंच गए अपने ऑफिस पे. क्या करेंगे, चलो देखता हूँ. कुछ नाश्ता वाश्ता करके ही जाऊंगा अभी. ऐसे लगभग आधा घंटा पहले पहुंच गया हूँ. ये रहा अपना ऑफिस का बिल्डिंग. सिक्योरिटी गार्ड देख रहा है मुझे. क्या देख लिया उसने? ऐसे गोप्रो लगा है अपने हेलमेट पे आज, वही देखा होगा और क्या देखेगा वो. चलो गोप्रो को करते हैं टाटा बाय बाय. सो गाइज, देखा आपने, मैं जस्ट टेस्ट कर रहा था कि अपना जो सेटअप है मोटो ब्लॉगिंग का वो ठीक ठाक चल रहा है कि नहीं. कुछ कुछ जहाँ पे प्रॉब्लम्स है वो मैं सॉल्व करूँगा, उसके बाद ही मोटो ब्लॉगिंग स्टार्ट होगी अपनी. सो बने रहिए अपने साथ और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को. थैंक यू वेरी मच.